वीडियो देखकर आप लोगों को भी मजा आ जाएगा दोस्तों, क्योंकि ये बंदा भले ही चोर है लेकिन इसके हिम्मत और जज्बे को सलाम करना पड़ेगा आप लोगों को भी। देखिए ये बंदा चोरी कर रहा है, तभी देखिए ट्रैक्टर चालू हो जाता है और देखिए उसके ऊपर से गुजर जाता है, लेकिन फिर भी देखिए ये हार नहीं मानता है और देखिए कैसे जा रहा है धीरे धीरे और जाएगा और उस ट्रैक्टर को वो चोरी करके लेकर ही जाएगा दोस्तों। ऐसे लोगों के लिए क्या कहना चाहेंगे दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताइएगा और लाइक कर